हेलो गाइस, जैसे कि आप जानते हैं मैं हूं बाबा अंसारी और मेरे साथ राना सैम। आज हम आपके लिए प्रैंक लेकर आ रहे हैं स्नोफायर का। वीडियो बहुत ही अच्छी वाली होने वाली है। वीडियो का एंड तक लाजमी देखिए, अच्छी लगे लाइक ज़रूर करिए। चलते हैं फिर वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। क्या यार गेट किधर ਨੂੰ ਹੈ ਯਾਰ ਬਈ ਆ ਸਾਈਡ ਗਏ। ਨੋ फोटोआं क्या क्या बात है भाई, आजा बैठे ला लो मारा जाहल इंसान तमीज़ नहीं हैगी थानू बगैरत पता नहीं कौन है यार। गल सुन भाई दी गल क्यों नहीं सुन। हेलो किदा और सुना किदा लाइया नहीं वैसे ही रिवाइव करना है। ओए यार कितना बनाया है। नो एक मिनट सॉरी सर यार, नहीं भाई मजाक कर रहे हैं। पता मैंने फ्रैंक थी ਤੁਹਾਡਾ। हाँ और यार भाई गल सुनो यार। और यार हेलो भाई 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 गल सुनो यार, एक छोटा जिहा मजाक कर रहे हैं ते वैसे ना एक वैसे बनाई मैं वैसे बनाई है वैसे बनाई है। गल सुनो गल तो सुनो गल तो सुनो भाई। यार कोई मजाक है यार वैसे ही वीडियो बना नहीं यार, एक बंदा फोन ते गल कर रहे यार। मेरी गल सुन लो ना यार। ओ देखो ना ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਂਕ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਕੈਮਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡਾ। यार ये ज्यादती है यार, बंदा फोन ते गल कर रहा है यार। कोई नहीं ਉਹ ਹੱਥ ਲਾ ਦਿਓ ਯਾਰ, कोई इशू तो नहीं है। नहीं कोई मसला नहीं। थैंक यू यार। एक फनी वीडियो मेरी सुन तो ला यार माज। एक ऐसा है ना, मजाक कर रहे हैं यार। फनी कितना मजाक होया यार, कोई मजाक सॉरी वाला यार। सॉरी यार, है ना फनी वीडियो शूट कर रहे हैं, सब फनी वीडियो शूट कर रहे हैं ते ओ झाड़े पे कैमरा लगा करे ना हाथ ला दे एक करे हाथ आगे बाकी बड़ी सॉरी यार भाई, ओ हाथ ला दे करे, बड़ी मेहरबानी। हेलो गाइस, हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी लाइक कमेंट शुरू करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को लाजमी दबा देना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।